वाह वाह वाह, हाथ में मछली लेके सब गंदा हो गया है। अभी नहाना पड़ेगा ठंड में, साबुन लगा के, तभी पता चलेगा ना। लड़का हेलो चाची, बड़ा बड़ा मछली, छोटा छोटा मछली खाओ। बड़ा बड़ा मछली, दूध खा रहे हो, दूध पी रहे हो, पियो दूध। बड़ा बड़ा मछली, बड़ा बड़ा मछली। हेलो दो दो, दादी को दो, दादी को दो, जल्दी दो। दे दो, अभी काटना पड़ेगा इसको अच्छे से। अरे खेलना चीज नहीं है चोरू। मछली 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 मछली। अरे ये खिलौना नहीं है, मछली है सचिन। ये खेलना नहीं है, करो। दिखाओ, असली दिखाओ। दिखाओ। अरे क्या कर रहे हो लड़का?